काढ़ा बनाने के लिए 4 कप पानी लिए हैं, 2 तेज़पत्ता, थोड़ा सा तुलसी का पत्ता, कुटा हुआ अदरक, 2 टुकड़ा दालचीनी, 5 से 6 लौंग, कुटा हुआ काली मिर्च डाल देंगे। इसे 2 मिनट खौलाएंगे। टेस्ट के लिए 1 टुकड़ा गुड़ डाल देंगे। इसे खौला के आधा कर लेंगे। ठंड में इसे ज़रूर बनाएं। हल्का फुल्का सर्दी खांसी बुखार में बहुत असरदार होता है। देखिए खौलकर आधा हो गया। अब इसे निकाल लेते हैं। देखिए गर्मा गर्म काढ़ा बनकर तैयार है। अगर आपको ऐसी रेसिपी पसंद आए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। थैंक यू।